या दोस्तों आपको भी थंबनेल में यूज़ करने के लिए आपको ये वाला पीएनजी आपको नहीं मिल रहा है, आपको किस तरीके से ये वाला पीएनजी आपको किस तरीके से लगा सकते हो आप अपने थंबनेल में। तो आइए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं किस तरीके से आप इस पीएनजी को यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र में ओपन करने में आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है रेड पीएनजी। आपको पीएनजी आप सर्च करोगे यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। इसको आपको एक एप्लीकेशन को यूज़ कर लेना है, प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन को ओपन करके दोस्तों इसको वहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन दिख जाएंगे काफ़ी सारे इफेक्ट, उसमें आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करके आप इस पीएनजी को इस तरीके से लगा सकते हो अपने चैनल में। तो ऐसी इंफॉर्मेशन जानने के लिए हमारे पेज को फॉलो करना है दोस्तों, और दोस्तों के पास वीडियो को शेयर करना है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।